सब्सक्राइब कीजिए परितोष टेक्निकल चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों ये है बोट एयरड्रॉप 311 V2 और ये एक ट्रू वायरलेस ईयरबड्स है। ब्लूटूथ 5.0 टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है और IPX5 की रेटिंग के साथ में आता है और इसका प्राइस भी काफ़ी बढ़िया है। सिर्फ 2300 रुपये में आप इसे परचेज कर सकते हैं। इस वीडियो में हम करने वाले हैं इसकी अनबॉक्सिंग और आपको बताएंगे कि ये जो ट्रू वायरलेस ईयरबड्स है कैसा है, बॉक्स कंटेंट में आपको क्या दिया गया है। और वीडियो को पूरा देख लीजिएगा क्योंकि यहाँ पर मैं इसका 2 पीस आपको गिव अवे करने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम परितोष है और आप देख रहे हैं परितोष टेक्निकल। तो चलिए शुरू करते हैं। और दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको आने वाले नोटिफिकेशन टाइमली मिल जाए। तो चलिए करते हैं अनबॉक्सिंग और देखते हैं कि ये जो बोट एयरड्रॉप 311 V2 है ट्रू वायरलेस ईयरबड्स कैसा है। दोस्तों ये है बोट एयरड्रॉप 311 ट्रू वायरलेस ईयरबड्स और इसका बॉक्स पैकिंग काफी बढ़िया है। जैसा कि आप देख सकते हैं बोट की यहाँ पर ब्रांडिंग है और यहाँ पे लिखा हुआ है एलिवेट योर गेम एयरड्रॉप 311 V2। और अगर बात करें यहाँ पर बैक में तो यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशन मेंशन है। ये जो केस है इसके अंदर में 500 mAh की बैटरी आपको दी गई है। बोट की यहाँ पर ब्रांडिंग है और यहाँ पर HD क्वालिटी क्लियरिटी 8 mm का ड्राइवर यूज किया गया है। IPX5 स्वेट एंड वाटर रेसिस्टेंस के साथ में आता है। ट्रू वायरलेस ईयरबड्स ब्लूटूथ 5.0 टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है और साढ़े 3 घंटे आप यहाँ पर म्यूजिक एंजॉय कर सकते हैं अगर आप अपने ईयरबड्स को एक बार चार्ज कर लेते हैं। EGSAS कंट्रोल्स विथ वॉइस असिस्टेंट, तो यहाँ पर आप गूगल असिस्टेंट को भी एक्टिवेट कर पाएंगे और अगर आपके पास आईफोन है तो यहाँ पे आप सीरी को एक्टिवेट कर पाएंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है हैंड्स फ्री कम्युनिकेशन विथ स्टीरियो कॉलिंग। काफ़ी बढ़िया बॉक्स पैकिंग है जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों। और अगर बात करें इसके MRP की तो यहाँ पर बॉक्स पे मेंशन है 6999 और हमने इसे मंगाया अमेजोन इंडिया से और हमें पड़ा है 2300 रुपये। चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं कि बॉक्स कंटेंट में आपको क्या दिया गया है। और ये जो ट्रू वायरलेस ईयरबड्स है बोट एयरड्रॉप 311 V2 कैसा है। तो दोस्तों बॉक्स कंटेंट में आपको दिया गया है बोट एयरड्रॉप 311 V2। काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट है और देखने में काफ़ी बढ़िया लगता है। इसे हम साइड में रखते हैं। यहाँ आपको दिया गया है USB to माइक्रो USB केबल इसे चार्ज करने के लिए और यहाँ पे आपको 2 पेयर एक्स्ट्रा ईयर टिप्स दिए गए हैं, एक छोटे और एक बड़े, तो आप अपने कानों के अनुसार इसे चेंज कर पाओगे। और यहाँ पर ये जो प्रोडक्ट है 1 साल की वारंटी के साथ में आता है। 1 ईयर मैन्युफैक्चर वारंटी फॉर वारंटी क्लेम्स कॉन्टेक्ट अस। तो यहाँ पे आपको जो 1 साल की वारंटी है उसे आपको बुक करना पड़ेगा और यहाँ पर बोट की तरफ से आपको एक बुक दिया गया है। तो यहाँ पर बोट के जितने भी प्रोडक्ट हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे जो इनकी ब्रांडिंग है और यहाँ पर आपको यूज़र मैनुअल दिया गया है। तो ये जो प्रोडक्ट है आप इसके बारे में यहाँ से सारी जानकारी ले सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको बॉक्स कंटेंट में मिल जाती हैं दोस्तों। तो दोस्तों अगर बात करें यहाँ पर हमारे फर्स्ट इंप्रेशन की तो ये जो बोट एयरड्रॉप 311 V2 है देखने में काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट है। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर बोट की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है और यहाँ पर लिखा हुआ है प्लग इनटू निर्वाणा। देखने में काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट है। यहाँ पर एक बटन दिया गया है तो आप जैसे ही यहाँ पर इसे प्रेस करोगे तो यहाँ पर ये ओपन हो जाएगा और ये है हमारे ट्रू वायरलेस ईयरबड्स। और यहाँ पर अगर बैक में बात करें तो यहाँ पे आपको USB to माइक्रो USB का स्लॉट दिया गया है इसे चार्ज करने के लिए। ये जो हमारा केस है इसके अंदर में 500 mAh की बैटरी दी गई है नॉन रिमूवल, तो ये लेता है 2 घंटे फुल चार्ज होने में। और ये जो हमारे ईयरबड्स हैं राइट और लेफ्ट और यहाँ पर 40 mAh की ईच बैटरी आपको दी गई है और यहाँ पर एक बटन दिया गया है। तो आप यहाँ पर जैसे ही इसे प्रेस करोगे तो यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हो कि 4 इंडिकेटर लाइट है और अभी ये 3 ब्लिंक कर रहा है। तो इसका मतलब ये अभी 70% चार्ज है। अगर बात करें यहाँ पर इसके बिल्ड क्वालिटी की तो इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया है और यहाँ पर प्लास्टिक और रबड़ और मेटल का यूज किया गया है जैसा कि आप देख सकते हैं। और चलिए इन ईयरबड्स को बाहर निकाल लेते हैं और हमने इसे बाहर निकाल लिया है और यहाँ पर ये मैग्नेटिक चार्जर है जैसा कि आप देख सकते हो। देखने में काफ़ी ज़्यादा ये कॉम्पैक्ट है और आप इसे कहीं पर भी ले जा सकते हो। और ये जो हमारे ईयरबड्स हैं
एक बार आप इन्हें चार्ज कर लेते हो तो साढ़े 3 घंटे नॉन स्टॉप आप यहाँ पर म्यूज़िक को एंजॉय कर पाओगे और कॉलिंग कर पाओगे। और यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी आपको जो मैग्नेटिक पॉइंट है वो दिया गया है, तो आप इसमें जैसे ही लगाओगे तो ये चार्ज होने लग जाएंगे। ये है हमारे राइट ईयरबड्स और ये है हमारे लेफ्ट ईयरबड्स, और यहाँ पर लाइट ब्लिंक हो रही है। और जैसे ही आप इन केस से इन्हें बाहर निकालोगे तो ये एक दूसरे में पेयर हो जाएंगे, और ये 10 सेकेंड लेते हैं एक दूसरे में पेयर होने में। और जब ये पेयरिंग हो जाएंगे तो आप अपने मोबाइल से इन्हें पेयरिंग करके यहाँ पर म्यूज़िक और कॉलिंग कर पाओगे। यहाँ पर आपको डेडिकेटेड बटन दिया गया है, जैसा कि आप देख रहे हैं दोनों में ही। और यहाँ पर जो बोट की ब्रांडिंग है तो दोनों में ही आपको डेडिकेटेड बटन दिया गया है इसे यूज करने के लिए। तो ये बटन यूज करके आप यहाँ पर मीडिया को कंट्रोल कर पाओगे। बात करें तो यहाँ पर डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा टिल्ट दिया गया है, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो आपके कानों में इस टाइप का डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया से फिट हो जाता है। और ये जो हमारे ईयर टिप्स है ये भी काफ़ी बढ़िया और सॉफ्ट हैं। बात करें हमारे बिल्ड क्वालिटी की तो इसकी भी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी सॉलिड है। यहाँ पर भी प्लास्टिक और रबड़ का यूज किया गया है। ये जो हमारे ईयरबड्स हैं यहाँ पर 6 mm का ईच ड्राइवर यूज किया गया है। तो यहाँ पे आपको HD क्वालिटी की साउंड मिलने वाली है। और यहाँ पर IPX की रेटिंग 5 के साथ में आता है। तो ये स्वेट प्रूफ है और वाटर रेसिस्टेंट है। यहाँ पर ये देखने में काफ़ी ज़्यादा यूनिक लग रहा है, जैसा कि आप देख सकते हो। और यहाँ पर जो ईयर हुक्स हैं ये भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, ताकि आपके कानों में ये काफ़ी बढ़िया से फिट हो जाए। चलिए हम इसे चार्जिंग केस में लगाते हैं। तो राइट वाले को आपको इस तरीके से लगाना है और लेफ्ट वाले को आपको इस तरीके से लगाना है। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि दोनों में ही लाइट ब्लिंक हो रहा है और देखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है। तो ओवरऑल यहाँ पर जो क्वालिटी है मुझे इन ईयरबड्स की काफ़ी बढ़िया लगी। ये जो बोट एयरडॉप्स 311 V2 है, क्योंकि यहाँ पे डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा यूनिक आपको मिल जाता है, जो कि देखने में काफ़ी बढ़िया लगता है। और जब आप इसे अपने कानों में पहनेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा यूनिक मालूम होगा, क्योंकि ये देखने में काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है, जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों। ब्लूटूथ 5.0 टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है। तो यहाँ पर जो कनेक्टिविटी है वो काफ़ी बढ़िया होने वाली है। और इसका जो डिस्टेंस है ये कवर करता है अप टू 10 मीटर। तो 10 मीटर के डिस्टेंस में अगर आप इसका उपयोग कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर कनेक्टिविटी काफ़ी बढ़िया मिलने वाली है, क्योंकि यहाँ पर ब्लूटूथ 5.0 टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है। ओवरऑल यहाँ पर जो ईयरबड्स हैं इनकी क्वालिटी मुझे काफ़ी बढ़िया लगी। चलिए अब यहाँ पर प्ले करते हैं म्यूज़िक और आपको बताते हैं कि यहाँ पर इसका बेस कैसा है, यहाँ पर इंस्ट्रूमेंटल सेपरेशन कैसा है, वोकल कैसे हैं और यहाँ पर इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है दोस्तों। तो अब इन ईयरबड्स को हम ये जो चार्जिंग केस है इसे बाहर निकाल लेते हैं। तो राइट वाले को हम निकाल लिए हैं और लेफ्ट वाले को हम निकाल लिए हैं, और दोनों में ही लाइट ब्लिंक हो रही है। और अब ये पेयरिंग के लिए रेडी है। तो हमने अपना मोबाइल ले लिया है और यहाँ पे हमें जाना है अपने ब्लूटूथ वाले ऑप्शन में, और यहाँ पे ब्लूटूथ वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है। और देखते हैं कि ये कितनी जल्दी इसे सर्च कर लेता है। और यहाँ पर ये सर्च हो गया है, जैसा कि आप देख सकते हो, बोट एयरडॉप्स 311 V2। और यहाँ पे अब आपको पेयरिंग करना है, और यहाँ पे अब हम पेयरिंग कर रहे हैं। और ये जो हमारा बोट एयरडॉप्स 311 V2 है ये पेयरिंग हो गया है। और यहाँ लिखा है इन यूज कॉलिंग एंड प्लेइंग मीडिया बैटरी लेवल 100%। तो ये अभी 100% चार्ज है। अब चलिए हम इसे अपने कानों में पहन के आपको बताते हैं कि यहाँ पर इसकी म्यूजिक क्वालिटी कैसी है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो हमारे ईयरबड्स हैं, चलिए अब हम इसे अपने कानों में पहन लेते हैं और आपको बताते हैं यहाँ पर म्यूजिक प्ले करके कि यहाँ पर इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है। तो ये है हमारे राइट ईयरबड्स, और आपको इस तरीके से अपने कानों में पहनना है। जैसा कि आप देख सकते हैं काफ़ी इजीली मैंने इसे अपने कानों में पहन लिया है, और लेफ्ट वाले को भी आपको इस तरीके से अपने कानों में पहनना है। और दोस्तों ये आपके कानों को काफ़ी बढ़िया से ब्लॉक कर देता है। अब दोस्तों यहाँ पर क्या करना है कि अब हमने यहाँ पर म्यूज़िक प्ले किया हुआ है और ये हमारे कानों में प्ले हो रहा है। अभी मैंने यहाँ पर वॉल्यूम को 70% रखा हुआ है। बेस काफ़ी बढ़िया है, वोकल्स एकदम क्लियर और क्रिस्टल है। 70% वॉल्यूम है। यहाँ पर जो बेस है जैसा कि हमारे इंडियन यूजर को पसंद आता है वैसा ही है। साउंड क्वालिटी भी अच्छी है। इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन भी काफ़ी बढ़िया है। थोड़ा सा वॉल्यूम को इंक्रीज कर लेते हैं, 100% कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने वॉल्यूम को अभी 100% कर लिया है, और बेस काफ़ी ज़बरदस्त है, नो डाउट। जी हाँ, काफ़ी बढ़िया ट्रू वायरलेस ईयरबड्स है
ब्लूटूथ 5.0 टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है। तो यहाँ पर जो कनेक्टिविटी है वो काफी सॉलिड है दोस्तों। जी हाँ, काफी बढ़िया है। अब दोस्तों ये जो ईयरबड्स है मैंने अपने कानों में पहना हुआ है, तो देखते हैं कि अगर मॉर्निंग में आप इसे पहन करके रनिंग करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तो क्या आपके कानों से ये गिरता है। तो यहाँ पर मैं अपना सर हिलाऊंगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर दोनों ईयरबड्स को काफ़ी बढ़िया से अपने कानों में पहना हुआ है, राइट वाले को और लेफ्ट वाले को। तो देखते हैं कि क्या ये हमारे कानों से गिरता है क्या। जी हाँ, काफ़ी बढ़िया से आपके कानों में ये आ जाता है और यहाँ पर जो ईयर हुक्स दिया हुआ है वो भी आपके कानों में काफ़ी बढ़िया से फिट हो जाता है। तो अगर आप मॉर्निंग में रनिंग कर रहे हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो ये आपके कानों से गिरने वाला नहीं है। क्वालिटी यहाँ पर काफ़ी बढ़िया है। 2300 रुपये में मुझे इसकी क्वालिटी बढ़िया लगी दोस्तों, ये जो बोट एयरडॉप्स 311 V2 है। तो दोस्तों ये था हमारा अनबॉक्सिंग बोट एयरडॉप्स 311 V2। काफ़ी बढ़िया ट्रू वायरलेस ईयरबड से ब्लूटूथ 5.0 टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है। इसका जो डिस्टेंस है 10 मीटर में काफ़ी बढ़िया से काम करता है। और यहाँ पर अगर आप गेम खेलते हो तो यहाँ पर आप गेम काफ़ी बढ़िया से इंजॉय करोगे, चाहे आप पबजी गेम खेलो या कोई भी गेम खेलो, क्योंकि यहाँ पर जो कनेक्टिविटी है वो काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाती है। बात करते हैं यहाँ पे म्यूजिक की, बेस काफ़ी बढ़िया है जैसा कि हमारे इंडियन यूजर को पसंद आता है। और यहाँ पर वोकल एकदम क्लियर और क्रिस्टल है। इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन भी काफ़ी बढ़िया से काम करता है। साउंड क्वालिटी यहाँ पर काफ़ी बढ़िया है। 2300 रुपये में ये काफ़ी बढ़िया ट्रू वायरलेस ईयरबड्स है, ब्लूटूथ 5.0 का यूज किया गया है। और यहाँ पर दोस्तों इसका जो बेस है ना वो काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर जो बैकअप है वो काफ़ी बढ़िया से काम करता है। और एक बार आप ईयरबड्स को चार्ज कर लेते हैं तो साढ़े 3 घंटे तक आप यहाँ पर म्यूजिक को एंजॉय कर पाएंगे। और यहाँ पर जो चार्जिंग केस है उसके अंदर में 500 mAh की बैटरी है, तो आपको उसे 2 घंटे लगेगा फुल चार्ज होने में। और 2 घंटे आप चार्ज कर लेते हैं तो आप अपने इन ईयरबड्स को कम से कम भी 4 से 5 बार इजीली चार्ज कर पाएंगे। और जो हमारे ईयरबड्स हैं वहां पर 40 mAh की ईच बैटरी आपको दी गई है। ओवरऑल यहाँ पे क्वालिटी काफी बढ़िया है, बैकअप यहाँ पे काफी बढ़िया आपको मिल जाता है दोस्तों। और मैं इसका 2 पीस गिव अवे कर रहा हूं, तो लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि आपको यहाँ पर पार्टिसिपेट कैसे करना है गिव अवे में। तो ओवरऑल यहाँ पर जो बोट एयरडॉप्स 311 V2 है काफ़ी बढ़िया ट्रू वायरलेस ईयरबड्स है। तो 2 पीस मैं इसका गिव अवे कर रहा हूँ और पार्टिसिपेट कीजिए, आपका किस्मत होगा तो आप जरूर यहाँ पर ये जो बोट एयरडॉप्स 311 V2 है इसे आप जीत पाएंगे। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ओवरऑल यहाँ पे क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। और अगर आपको इसको परचेज करना है तो ये अमेजॉन इंडिया पे अवेलेबल है, मैं इसका भी लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। और दोस्तों अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन टाइमली मिल जाए। तो बस दोस्तों मैं परितो नथानी साइनिंग ऑफ।